दोस्तों, रंगों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है। हमें पता है कि हमारे जो सूर्य के रंग हैं उनमें 7 कलर होते हैं। दैट इज वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, जिसको विबग्योर कहते हैं। आपने पढ़ा होगा बचपन में। इन रंगों का हमारे शरीर पे बहुत इफेक्ट आता है और अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर इनको लगाया जाए तो उसका महत्व बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो आइए हम जानते हैं ऐसे ही कुछ रोगों के बारे में। दोस्तों, अगर मान लीजिए आपको गले में खांसी है, खराश है, इचिंग है, पेन है, तकलीफ है, तो आप एक्यूप्रेशर या कलर थेरेपी से क्या कर सकते हैं। तो देखिए, हम लोग ऑरेंज पेन लेते हैं। ये स्केच पेन नॉर्मल स्केच पेन है और अपने बाएं हाथ के अंगूठे में ये जो लोअर फैलेंज है, दिस इज अपर फैलेंज, दिस इज लोअर फैलेंज। लोअर फैलेंज में हमें 2 बिंदियां बनानी है। तो एक बिंदी अपर लाइन को टच करते हुए बननी चाहिए और एक बिंदी लोअर लाइन को टच करते हुए बननी चाहिए। आपको इसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फोटो भी मिल जाएगी। ये देखिए, इस तरह से हमने 2 डॉट्स बना ली। मान लीजिए आपको कफिंग वाली नहीं है, खड़खड़ वाली खराश नहीं है, आपको सूखी खांसी है, तो सूखी खांसी में ये ट्रीटमेंट नहीं चलेगा, दूसरा कलर लगाना पड़ेगा। तब हमें ब्लैक कलर का स्केच पेन लेना है और अपने दोनों अंगूठे के दोनों जॉइंट्स पर एक सर्कल बनाना है। तो अभी ये देखिए, दोनों हाथ के अंगूठे में मैंने दोनों जोड़ों पे ब्लैक सर्कल से कवर कर लिया। मान लीजिए आपकी खांसी थोड़ा ज्यादा लंबी चल जाती है, इससे नहीं जा रही है, तो हम क्या करें। तो कैसे लगाएंगे, देखिए, ये जॉइंट लिया और इस जॉइंट को चारों तरफ से कवर कर लिया। ठीक है, दोनों जॉइंट पे हमने लगा लिया और बिलीव मी, इट इज वेरी वेरी इफेक्टिव। खांसी खराश नहीं जा रही है, इसको लगा के भूल जाइए आपके, और ये खराश चली जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। वेरी सिंपल, वेरी इफेक्टिव, नो साइड इफेक्ट, नो मनी इन्वॉल्व। थैंक यू सो मच।